गुणों का भंडार ये एलोवेरा दोस्तों, अगर आप एक बार इस तरीके से इस्तेमाल कर लेंगे तो आपके लिए ये ऐसी औषधि बन के तैयार हो जाएगा। जिस चीज़ का आप सालों साल से इंतज़ार कर रहे थे कि हमारे शरीर में ये चीज़ के लिए हमारे को एलोवेरा मदद कर सके, वो आज ये भरपूर तरीके से आपकी मदद करके दिखाएगा। एलोवेरा के स्किन के लिए, शरीर के लिए इतने ज़्यादा गुण होते हैं दोस्तों, जो हमारी सोच से भी परे होते हैं। लेकिन कभी हमने एलोवेरा को इस तरीके से इस्तेमाल करके देखा ही नहीं कि इसके सारे पोषक तत्व हमारे स्किन पे, हमारे शरीर पे हमें मिल सकें, और जो नुकसान हमें हो रहे हैं इस वातावरण के कारण, इस पोल्यूशन के कारण, उससे हम अपने आप को, अपने शरीर को बचा सकें। तो आज दोस्तों एक ऐसी चीज़ बता रहा हूँ मैं, एलोवेरा से बन के तैयार होएगी, जिससे जो पोल्यूशन है, जो स्ट्रेस है, जिसकी वजह से हमारे शरीर में जो बदलाव आ रहे हैं, उसमें हमें